Hello everyone, how are you all? So guys, if you haven't subscribed my channel, so subscribe and share it. All right? Now, in today's video live, in this video lecture, I'm going to continue the same non-finite word participle. As you know, we have already discussed in our previous video about the participle, right? Now, what is participle? You know, in participle, we use V4, okay? V4 means verb plus ing form, okay? And it is called also verbal adjective, and it denotes the adjective also. All right? Now, in this video lecture, I am going to tell you, you can see I have written some sentences over here. So, you must be thinking, okay, what are these? All right? Now, I am going to tell you, okay, in your examination or in your competitive exam or in, you can say, sentence improvement, okay? These sentences, is tarah ke sentences aate hain, merge karne ke liye by using the participle. Okay, it can become in any form. Kisi bhi form mein aa sakte hain ye. All right, error detection maybe, okay? So we have to know the root of this thing. Hame ye pata hona chahiye ki actual iska basic kya hai. How to convert in participle. Humne exactly ek sentence dekh liya jo already participle mein hai. But how do we know ki how it works? Kaise ye participle work karte hain aur kaise isko humne convert kiya? Right? So, I am taking one condition in this video lecture, and this is very important, that if any sentence subject are the same, yadi kisi sentence mein subject same hota hai, then what will you do? How to convert into participle or participle ka use hum kaise karein? Alright, for example, if subject are the same, if subject are the same, then what will you do? Just see. Just a minute. Subject, then this, and again subject and this. Means first sentence is this and second sentence is this. Means clauses like. Okay. So subject, yahan pe kaun sa work ho raha hai? First work ho raha hai. Means first action word jo bhi diya hua hai. Yahan pe first work. इधर सेकेंड वर्क है, सेकेंड एक्शन जो भी हो रहा है, ठीक है, फर्स्ट एक्शन एंड सेकेंड एक्शन, और यू कैन से वर्क. नाउ व्हाट विल यू डू व्हेन यू कन्वर्ट इट इनटू द पार्टिसिपल, या व्हेन यू यूज विद दिस सेंटेंस पार्टिसिपल, तो हाउ विल यू डू? सी, सब्जेक्ट आर सेम हियर, तो यू हैव टू रिमूव दिस सब्जेक्ट. नो नीड टू use the double subject, okay? एक ही person है और उसके लिए दो बार use किया है तो हमें only one time ही use करना है. तो इस subject को we remove. ये first action है, तो जो first action होगा, means जो first action है, ठीक है, उसमें क्या करेंगे हम? Plus ing, right? And the second sentence remain as the same. और जो second sentence है वो same रहेगा, okay? For example, if I write, he saw you, okay? और second sentence हमने लिया, he talked to you. Now this is a sentence. Now see, subject are same, तो we cut this. First verb क्या है? First action. This was, this is second action. All right. Now see, he to remove. Okay, remove the first subject. Then first action plus ing. यानी कि जो first action है उसमें हम ing use करेंगे. अब now see, sawing तो नहीं कर सकते हैं, because V4 जो होता है V plus ing, we always use verb first form ing. तो we have to convert into first form. Means see and add ing. See you.
ही टॉक्ड टू यू. गॉट इट? ओके, सब्जेक्ट को हमने यूज नहीं किया डबल टाइम. ओके, नाउ सी सम एग्जांपल्स. आई वॉज थर्स्टी, आई ड्रैंक कोल्ड वाटर. नाउ सी, दिस इज सेम एंड दिस इज सेम, तो वी हैव टू रिमूव दिस. नाउ वॉज, नाउ वॉजिंग इज करेक्ट? नो. अब आप कह रहे होंगे वर्ब तो है नहीं तो क्या करें, तो देन वॉट विल यू डू? यू नो वेरी वेल इज एम आर वॉज वर. ऑल दीज आर कॉल्ड बी फॉर्म, राइट? तो वी यूज बी प्लस आई एन जी, बींग थर्स्टी, आई ड्रैंक कोल्ड वाटर, राइट? नाउ सेकेंड, आई एम अ टीचर, आई विल एक्सप्लेन यू. अगेन वी रिमूव दिस, एम बी फॉर्म, बीइंग अ टीचर, आई विल एक्सप्लेन यू. राइट, बीइंग अ टीचर आई विल एक्सप्लेन यू. नाउ नेक्स्ट इज, रवि सॉ अ थीफ, ही रैन आफ्टर हिम. अगेन बिकॉज ही इज ऑल्सो यूज फॉर रवि, हियर सब्जेक्ट एज अ प्रोनाउन. ओके, यहां ये प्रोनाउन है बट इट इज यूज फॉर दिस रवि. तो सेम पर्सन आर देयर, सेम पर्सन इज देयर, सो वी हैव टू रिमूव रवि. एंड सॉ का फर्स्ट फॉर्म सी प्लस आई एन जी, सीइंग अ थीफ ही रैन आफ्टर हिम. लुक, इट्स वेरी इजी. नाउ शी वेंट टू लाइब्रेरी, शी सेट क्वाइटली. शी अगेन सब्जेक्ट सेम, तो वी रिमूव दिस एंड वेंट, अगेन वेंट सेकेंड फॉर्म है बट वी हैव टू कन्वर्ट इन टू फर्स्ट फॉर्म, दैट इज गो. तो गोइंग टू लाइब्रेरी शी सैट क्वाइटली. नाउ नेक्स्ट, आई वॉज वेरी बिजी, आई डिड नॉट कम. अगेन आई रिमूव दिस, आई वॉज मतलब बी फॉर्म, तो बींग वेरी बिजी आई डिड नॉट कम. नेक्स्ट, इट वॉज रेनी डे, आई कुडंट रीच देयर. इट वॉज, नाउ सी दिस इज लिटिल बिट वॉज, इसको हम यूज नहीं करेंगे. वॉज है तो बी फॉर्म, बींग रेनी डे आई कुडंट रीच देयर, राइट? नाउ सी, अब आप लोग सोचेंगे कि हियर द इट एंड हियर आई, तो यहां तो कोई सब्जेक्ट सेम नहीं है, बट इसलिए मैंने इस सेंटेंस को इंक्लूड किया है कि इट वॉज रेनी डे. रेनी डे के लिए यहां बताया गया है, तो अगर इट से भी कोई सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है तो हमें उसको भी बींग करना है और इसको यूज नहीं करना है. ओके, तो बींग रेनी डे आई कुडंट रीच देयर. इफ आई से, जैसे मैंने लिखा इट वॉज रेनी डे, या फिर मैंने एक सेंटेंस यहां पे ये बिजी वाला दिया, आई वॉज वेरी बिजी, इसकी जगह ये भी हो सकता था. जस्ट अ मिनट, आई एम टेलिंग यू. फॉर एग्जाम्पल, इट वॉज अ बिजी डे, राइट? आई कुडंट कम. नाउ सी, इट वॉज हियर ऑल्सो, पहले क्या था, आई एम बिजी, बट इसको हमें, जैसे इट वाला हमने ये किया, इसको क्रॉस करना है बींग अ
अब हियर वी टॉक अबाउट द डे, राइट? तो बीइंग अ बिजी डे, आई कुडंट कम. ऑल राइट, बीइंग अ बिजी डे आई कुडंट कम. सो दिस इज द सेंटेंस. ओके, वी हैव कन्वर्टेड इन टू, और वी कैन से वी रीराइट दिस सेंटेंसिंग यूजिंग द पार्टिसिपल. ओके, एक्चुअली हमें पता होना चाहिए कि अगर ये हमने पार्टिसिपल में चेंज किया तो हाउ इट कम्स. ऐसे ही बीइंग और जो भी हमें सब्जेक्ट वगैरह यूज करना है, कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं. तो ये रूट है, ये मैंने रूल आपको बता दिया कि सब्जेक्ट सेम है तो उसको हम रिमूव करेंगे. फर्स्ट एक्शन, इन फर्स्ट एक्शन वी एड आईएनजी टू द फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब. ऑलराइट, एंड जो सेकंड क्लॉज है वो एज इट इज सेम आएगा. ओके, सपोज मान लीजिए किसी में ये हमें जस्ट हमें उसको कन्वर्ट कर दें कि इफ दिस सेंटेंस इज गिवन, ओके, एंड यू हैव बीन आस्क्ड टू चेंज इनटू दिस. तो हाउ इफ दिस सेंटेंस इज, तो आप अपने आप समझ जाएंगे कि बीइंग है तो वॉज होगा, डे है तो उसके लिए हम प्रोनाउन इट यूज करते हैं, तो इट वॉज अ बिजी डे, और सेकेंड एज इट इज आ जाएगा. ऑल राइट, सो दिस इज द पार्टिसिपल. और इन माई प्रीवियस वीडियो, इफ यू वॉन्ट टू नो इन डिटेल अबाउट द पार्टिसिपल्स, तो यू कैन सी माई अनदर वीडियो ऑफ जिसको मैंने आई मेड विथ पार्टिसिपल. ओके, सो वॉच दिस वीडियो अगेन एंड अगेन, एंड इफ यू आर लाइकिंग माई वीडियो प्लीज कॉमेंट बिलो इन द कॉमेंट बॉक्स. सो टिल देन, गुड बाय.